द हवाजिन एक यूनिक टाइप का बर्ड है जो अपने क्लॉज और स्ट्रॉन्ग लेग्स से ट्रीज में क्लाइंब कर सकते हैं। इसका साइंटिफिक नेम ओफिस्टोकोमस हवाजिन है। ये नॉर्दर्न साउथ अमेरिकन कंट्रीज के अमेज़न फॉरेस्ट और फ्रेश वाटर मैनग्रोव्स में पाए जाते हैं। ये हार्बिवोरस होते हैं जो मेनली प्लांट्स, लीव्स, रूट्स और फ्लावर्स खाते हैं। इसका लेंथ 65 सेंटीमीटर और वेट लगभग 1 केजी तक होता है। मंकीज, फैल्कन्स, हॉक्स, ईगल्स इसके नेचुरल प्रेडिटर्स है।